म्यांमार, थाईलैंड के बाद अब भारत में भी बहुत जल्द भूकंप आने वाला है। आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि म्यांमार जैसे भूकंप भारत में भी आ सकते हैं, खासकर हिमालय क्षेत्र में। भारत का लगभग 59% हिस्सा भूकंप के प्रति संवेदनशील है, जिसमें हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार और पूर्वोत्तर जैसे राज्य शामिल हैं। प्रमुख शहर दिल्ली, कोलकाता, मुंबई जैसे प्रमुख शहर भी भूकंपीय खतरों के प्रति संवेदनशील है। वैसे आप कौन सी राज्य से हमारी वीडियो देख रहे, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा।